सुनो बावर्ची, राजा का हुक्म है, आज उन्हें शाही चिकन लबबदार खाना है। अगर खाना जल्दी उनके सामने पेश नहीं हुआ तो तुम्हारी सजा मौत होगी। अभी तैयार करता हूं, लेकिन कहां से शुरू करूं? सबसे पहले हम लेंगे ताजा चिकन। अब इसमें डालेंगे दही, अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्च, हल्दी और गरम मसाला। अब इसे अच्छे वाह वाह, आज तुमने कमाल कर दिया बावर्ची। अब रोज मुझे इसी तरह कुछ नया चाहिए होगा।